भरती होइन राज मधु विधि हरिहर पद पाई, कब हूँ कि कांजी सी करनी क्षीर सिंधु बिनसाई। अयोध्या के राज्य की बात ही क्या है। ब्रह्मा विष्णु और महादेव का पद पाकर भी भरत को राज्य का मद नहीं होने का क्या कभी कांजी की बूंदों से समुद्र नष्ट हो सकता फट सकता है। तिमिरु तरुण तरनी मको गिलाई, गगनु मगन मकु मेघई मिलाई, गोपद जलबू रही घट जोनी, सहज क्षमा बरु छारई छोनी। अंधकार चाहे तरुण मध्याह्न के सूर्य को निगल जाए, आकाश चाहे बादलों में समाकर मिल जाए, गौ के खुर इतने जल में अगस्त जी डूब जाए और पृथ्वी चाहे अपनी स्वाभाविक क्षमा सहनशीलता को छोड़ दे। मसक फूंक मकु मेरु उड़ाई, हो इनु नृप मधु भरत ही भाई, लखन तुम्हार शपथ पितुआना, सुचि सुबंधु नहीं भरत समान। मच्छर की फूंक से चाहे सुमेरु उड़ जाए, परंतु हे भाई भरत को राजमद कभी नहीं हो सकता। हे लक्ष्मण, मैं तुम्हारी शपथ और पिताजी की सौगंध खाकर कहता हूँ, भरत के समान पवित्र और उत्तम भाई संसार में नहीं है। सगुनु खीरु अवगुण जलु ताता, मिलई रचई पर पंचु विधाता, भरतु हंस रविवंश तरागा, जन्मी किन गुण दोष विभागा। हे तात, गुण रूपी दूध और अवगुण रूपी जल को मिलाकर विधाता इस दृश्य परपंच जगत को रचता है, परंतु भरत ने सूर्य रूपी तालाब में हंस रूप जन्म लेकर गुण और दोष का विभाग कर दिया, दोनों को अलग अलग कर दिया। गहि गुण पै तजी अवगुण बारी, निज जस जगत किन्ही उजियारी, कहत भरत गुण शीलु सुहाऊ, प्रेम पयोधि मगन रघुराऊ। गुण रूपी दूध को ग्रहण कर और अवगुण रूपी जल को त्याग कर भरत ने अपने यश से जगत में उजियाला कर दिया है। भरत के गुणशील और स्वभाव को कहते कहते श्री रघुनाथ जी प्रेम समुद्र में मग्न हो गए। सुनि रघुवर बानी विबुध, देखी भरत पर हेतु, सकल सराहत राम सो प्रभु को कृपा निकेतु। श्री रामचंद्र जी की वाणी सुनकर और भरत जी पर उनका प्रेम देखकर समस्त देवता उनकी सराहना करने लगे और कहने लगे कि श्री रामचंद्र जी के समान कृपा के धाम प्रभु और कौन है। जौन होत जग जन्म भरत को, सकल धर्म धुर धरनी धरत को, कवि कुल अगम भरत गुण गाथा, को जानई तुम बिनु रघुनाथा। यदि जगत में भरत का जन्म न होता तो पृथ्वी पर संपूर्ण धर्मों की धूरी को कौन धारण करता। है रघुनाथ जी, रवि कुल के लिए अगम, उनकी कल्पना से अतीत भरत जी के गुणों की कथा आपके सिवा और कौन जान सकता है। लखन राम सिंह सुनि सुरबानी, अति सुखु लहेउ नो जाई बखानी, यहाँ भरत सब सहित सहाय, मंदाकिनी पुनीत नहाय। लक्ष्मण जी, श्री रामचंद्र जी और सीता जी ने देवताओं की वाणी सुनकर अत्यंत सुख पाया जो वर्णन नहीं किया जा सकता। यहाँ भरत जी ने सारे समाज के साथ पवित्र मंदाकिनी में स्नान किया। सरित समीप राखी सब लोगा, मागी मातु गुरु सचिव नियोगा, चले भरतु जहाँ सिय रघुराई, साथ निषाध नाथु लघु भाई। फिर सबको नदी के समीप ठहराकर तथा माता गुड़ और मंत्री की आज्ञा मांगकर निषाद राजा और शत्रुघ्न को साथ लेकर भरत जी वहाँ को चले जहाँ श्री सीता जी और श्री रघुनाथ जी थे। समझी मातु कर्तव्य सकु चाही, करत कुतरक कोटि मन माही, रामु लखनु सिय सुनि मम नाऊ, उठी जनी अनत जाही तजी ठाऊ। भरत जी अपनी माता कैकेयी की करनी को समझकर याद करके सब चाहते हैं और मन में करोड़ों अनेकों कुतर्क करते हैं, सोचते हैं श्री राम लक्ष्मण और
सीता जी मेरा नाम सुनकर स्थान छोड़कर कहीं दूसरी जगह उठकर न चले जाएं। मातु मते महु मानी मोहि जो कछु करहि सो थोर। अघ अब गुण क्षमी आदर ही समझी अपनी ओर। मुझे माता के मत में मानकर वे जो कुछ भी करें सो थोड़ा है, पर वे अपनी ओर समझकर अपने विरध और संबंध को देखकर मेरे पापों और अवगुणों को क्षमा करके मेरा आदर ही करेंगे। जौ परि हर ही मलिन मनु जानी, जौ सन्मान ही सेवक मानी। मोरे शरण राम ही की पनहि, राम सुस्वामी दोषु सब जने। चाहे मलिन मन जानकर मुझे त्याग दें, चाहे अपना सेवक मानकर मेरा सम्मान करें, कुछ भी करें, मेरे तो श्री रामचंद्र जी की जूतियाँ ही शरण है। श्री रामचंद्र जी तो अच्छे स्वामी हैं, दोस्त तो सब दास का है। जग जस भाजन चातक मीना, नेम प्रेम निज निपुण नवीना। असमन गुणत चले मग जाता, सकुच स्नेह शिथिल सब गाता। जगत में यश के पात्र तो चातक और मछली ही है, जो अपने नेम और प्रेम को सदा नया बनाए रखने में निपुण है। ऐसा मन में सोचते हुए भरत जी मार्ग में चले जाते हैं। उनके सब अंग संकोच और प्रेम से शिथिल हो रहे। फेरति मनहु मातु कृत खोरी, चलत भगति बल धीरज थोरी। फेरति मनहु मातु कृत खोरी, चलत भगति बल धीरज धोरी। जब समझत रघुनाथ सुभाऊ, तब पथ परत उताइल पाऊ। माता की हुई बुराई मानो उन्हें लौटाती है, पर धीरज की धुरी को धारण करने वाले भरत जी भक्त के बल से चले जाते हैं। जब श्री रघुनाथ जी के स्वभाव को समझते हैं, स्मरण करते हैं, तब मार्ग में उनके पैर जल्दी जल्दी पड़ने लगते हैं। भरत दशा तहि अवसर कैसी, जल प्रवाह जल अली गति जैसी। देखी भरत कर सोचु सनेहु, भा निषाद तहि समय विदेहु। उस समय भरत की दशा कैसी है, जैसी जल के प्रवाह में जल के भंवरे की गति होती है। भरत जी का सोच और प्रेम देखकर उस समय निषाद विदेह हो गया, देह की सुध बुध भूल गया। लगे होन मंगल सगुन सुनी गुनी कहत निषादु, मिटि ही सोचु होई ही हरसु पुनि परिणाम विषादु। मंगल शकुन होने लगे, उन्हें सुनकर और विचार कर निषाद कहने लगा, सोच मिटेगा, हर्ष होगा, पर फिर अंत में दुख होगा। सेवक वचन सत्य सब जाने, आश्रम निकट जाई निवरने। भरत दीख बन शैल समाजु, मुदित क्षुदित जनु पाई सुनाजु। भरत जी ने सेवक गृह के सब वचन सत्य जाने और वे आश्रम के समीप जा पहुँचे। वहाँ वन के और पर्वतों के समूह को देखा तो भरत जी इतने आनंदित हुए मानो कोई भूखा अच्छा अन्न भोजन पा गया। इति भीति जनु प्रजा दुखारी, त्रिविध ताप पीड़ित ग्रह मारी। जाई सुराज सुदेश सुखारी, होहि भरत गति तेहि अनुहारी। जैसे इति के भय से दुखी हुई और तीनों आध्यात्मिक आधि दैविक और आधि भौतिक तापों तथा क्रूर ग्रहों और महामारियों से पीड़ित प्रजा किसी उत्तम देश और उत्तम राज्य में जाकर सुखी हो जाए। भरत जी की गति दशा ठीक उसी प्रकार की हो रही है। अधिक जल बरसना, न बरसना, चूहों का उत्पात, टिड्डियाँ, तोते और दूसरे राजा की चढ़ाई खेतों में बाधा देने वाले इन 6 उपद्रवों को इति कहते हैं। राम वास वन संपत्ति भ्राजा, सुखी प्रजा जनु पाई सुराजा।
सचिव विरागु विवेकु नरेशु विपिन सुहावन पावन देशु। श्री रामचंद्र जी के निवास से वन की संपत्ति ऐसी सुशोभित है मानो अच्छे राजा को पाकर प्रजा सुखी हो। सुहावना वन ही पवित्र देश है, विवेक उसका राजा है और वैराग मंत्री है। भट्टजम नियम शैल राजधानी शांति सुमति सुचि सुंदर रानी सकल अंग संपन्न सुराऊ रामचरण आश्रित चित चाऊ। यम अहिंसा सत्य अस्ते ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह तथा नियम शौच संतोष तप स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान। योद्धा हैं पर्वत राजधानी है, शांति तथा सुबुद्धि दो सुंदर पवित्र रानियां हैं। वह श्रेष्ठ राजा राज्य के सब अंगों से पूर्ण है और श्री रामचंद्र जी के चरणों के आश्रित रहने से उसके चित्त में चाव आनंद या उत्साह है। स्वामी व मातृ सुहृद कोष राष्ट्र दुर्ग और सेना राज्य के ये 7 अंग हैं। जीती मोह महिपालु दल सहित विवेक भुआलु करत व कंटक राजू पुरो सुख संपदा सुखालु। मोह रूपी राजा को सेना सहित जीतकर विवेक रूपी राजा निष्कंटक राज्य कर रहा है। उसके नगर में सुख संपत्ति और सुकाल वर्तमान है। वन प्रदेश मुनिवास घनेरे जनुपुर नगर गाँव गण खेरे विपुल विचित्र विहग मृग नाना प्रजा समाज उनो जाई बखाना। वन रूपी प्रांतों में जो मुनियों के बहुत से निवास स्थान हैं, वही मानो शहरों नगरों गांवों और खेरों का समूह है। बहुत से विचित्र पक्षी और अनेकों पशु ही मानो प्रजाओं का समाज है, जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। खगहा करी हरि बाघ बराहा देखी महिष वृष साजु सराहा बैरु बिहाई चरही एक संगा जहाँ तहाँ मनहु सेन चतुरंगा। गैंडा हाथी सिंह बाघ सुअर भैंसे और बैलों को देखकर राजा के साज को सराहते ही बनता है। ये सब आपस का बैर छोड़कर जहाँ तहाँ एक साथ विचरते हैं, यही मानो चतुरंगनी सेना है। झरना झरई मत गज गाजही मनहु निशान विविध झरना झरई मत गज गाजही मनहु निशान विविधि विधि बाजही चक चकोर चातक सुख पिक गन कूजत मंजू माराल मुदित मन। पानी के झरने झर रहे हैं और मतवाले हाथी चिंगार रहे हुए ही मानो वहाँ अनेकों प्रकार के नगाड़े बज रहे हैं। चकवा चकोर पपिया तोता तथा कोयलों के समूह और सुंदर हंस प्रसन्न मन से कूज रहे। अलिगन गावत नाचत मोरा जनु सुराज मंगल चहु ओरा बेली बिटप तृण सफूला सब समाजु मुद मंगल मूला। भौरों के समूह गुंजार कर रहे हैं और मोर नाच रहे, मानो उस अच्छे राज्य में चारों ओर मंगल हो रहा है। बेल वृक्ष तृण सब फल और फूलों से युक्त हैं। सारा समाज आनंद और मंगल का मूल बन रहा है। राम शैल शोभा निरखी भरत हृदय अति प्रेमु तापस तप फल पाई जिमी सुखी सिरौने नेमु। श्री राम जी के पर्वत की शोभा देखकर भरत जी के हृदय में अत्यंत प्रेम हुआ। जैसे तपस्वी नियम की समाप्ति होने पर तपस्या का फल पाकर सुखी होता है। तब केवट ऊंचे चढ़ी धाई कहु भरत सन भुजा उठाई नाथ देखी यही बिटप विशाला पाकरी जम्बू रसाल तमाला। तब केवट दौड़कर ऊंचे चढ़
गया और भुजा उठाकर भरत जी से कहने लगा, हे नाथ, ये जो पाकर जामुन, आम और तमाल के विशाल वृक्ष दिखाई देते हैं, जिन तरुबरन मध बटु सोहा, मंजू विशाल देखी मनु मोहा, जिन तरुबरन मध बटु सोहा, मंजू विशाल देखी मनु मोहा, नील सघन पल्लव फल लाला, अविरल छां सुखद सब काला। जिन श्रेष्ठ वृक्षों के बीच में एक सुंदर विशाल बर का वृक्ष सुशोभित है, जिसको देखकर मन मोहित हो जाता है, उसके पत्ते नीले और सघन और उसमें लाल फल लगे, उसकी घनी छाया सब ऋतुओं में सुख देने वाली है। मानहु तिमिर अरुण में राशि, विरचि विधि संकेली सुषमासी, ए तरु सरित समीप गोसाई, रघुबर परन कुटी जहाँ छाई। मानो ब्रह्मा जी ने परम शोभा को एकत्र करके अंधकार और लालिमा मई राशि सी रच दिया है गोसाई। ये वृक्ष नदी के समीप है, जहाँ श्री राम की पर्णकुटी छाई है। तुलसी तरवर विविध सुहाए, कहूँ कहूँ सिंह कहूँ लखन लगाए। तुलसी तरवर विविध सुहाए, कहूँ कहूँ सिंह कहूँ लखन लगाए। बट छाया वेदिका बनाई, सिंह निज पानी सरोज सुहाई। वहाँ तुलसी जी के बहुत से सुंदर वृक्ष सुशोभित हैं, जो कहीं कहीं सीता जी ने और कहीं लक्ष्मण जी ने लगाए हैं। इसी वर की छाया में सीता जी ने अपने कर कमलों से सुंदर वेदी बनाई है।